अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मियां मुजफ्फर मकबूल अपने ओके व्हील्स यूट्यूब चैनल के हवाले से और अपने फेसबुक पेज ओके व्हील्स के हवाले से आलमी खिदमत में एक नई गाड़ी एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। सबसे पहले आप मेरा नंबर नोट कर लें 030383463991। इस पे आप रब्ता करके लाहौर बाबडा टाउन मेरी रेजिडेंस के ऊपर ये गाड़ियां आप देख सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट रिव्यू बनाने के लिए आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। गाड़ियों की सेल्स परचेज के हवाले से भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अच्छी गाड़ियां लाएं और अच्छे रिव्यूज बनाएं। आज जो आपके लिए गाड़ी लेकर आए होंडा N1 और 2016 मॉडल है, 17 की इंपोर्ट है, 17 की रजिस्टर्ड है, छत जेन्युइन है, राउंड शावर है, नॉन एक्सीडेंटल है, लाहौर की रजिस्टर्ड है और 23,95,000 डिमांड है, माइनर सी निगोशिएबल है। पूरे पाकिस्तान में 16 मॉडल का ये रेट कहीं से आपको मिलेगा तो मुझे भी आप जरूर बताइएगा और इंशाल्लाह ताला अच्छी गाड़ियां लाएं, अच्छी गाड़ियों के रिव्यूज बनाएं। अब मेरे पास भी जो उनसी कल्टसें थी तकरीबन सारी सेल हो गई हैं। एक 7 मॉडल टोटल जेन्युइन रह गई है, एक 6 मॉडल VXL रह गई है और इंशाल्लाह ताला एक आधे दिन तक और भी आएगी। शायद 10 मॉडल एक कस्टमर ने कहा था मैं लेके आऊंगा। होंडा विजल रहेगी, आगे आएंगी एक डाई800 इजी आ रही है जैपनीज, ये भी 650 सीसी इंजन कैपेसिटी है। अब आपको दिखाते हैं, फ्रंट से देख लें, नीट एंड क्लीन है, नॉन एक्सीडेंटल है, एयरबैग्स जेन्युइन है, लाइटें शाइटें ये देख लें जी, फ्रंट खूबसूरत है और बोनट के ऊपर भी कोई स्क्रैचेस नहीं है। सबसे पहले यहाँ से दिखाते हैं जी आपको, ये इस साइड से कुप्पे नजर नहीं आएगा लेकिन नॉन एक्सीडेंटल गाड़ी है। ये पट्टी आप देखें कितनी खूबसूरत अपनी एग्जैक्ट हालत में, ये देखें यहाँ पे ये कुप्पा एक नजर आ रहा है, वो आगे को फ्यूजेस वगैरह है। सील देख लें, सीलें बिल्कुल अपडेट है, यहाँ पे थोड़ा सा रेस्ट है, ये देख लें, यहाँ से जाएं पूरे, ये देखें जी अंदर से अपने पेंट में है। ये खूबसूरत इंजन है, 660 सीसी इंजन कैपेसिटी है, ड्राइव श्राइव 0 मीटर है, चलने चलाने में बेहतरीन है। फ्रंट के ऊपर कोई भी कोई डेंट स्क्रैचेस नहीं है और लाहौर की रजिस्टर्ड ओकी व्हील्स की नंबर प्लेट लगी हुई है। यहाँ से आप टॉप भी छत भी देख लें तो उसके ऊपर भी कोई डेंट स्क्रैचेस वगैरह नहीं है। टायर्स देख लें, 70% आप टायर कह सकते हैं, 60 to 70% डायमंड ये अलॉय व्हील्स लगे हुए, डायमंड कट्स। और ये फाइंडर देख लें, नीट एंड क्लीन है, स्क्रैचलेस है। इस डोर के ऊपर भी जाएं तो ये भी नीट एंड क्लीन है, कोई डेंट स्क्रैचेस नहीं है। फुट पैनल के ऊपर भी नीट एंड क्लीन है। अंदर से आपको दिखाते हैं, अंदर से देख लें जी, रूम वगैरह देख लें कितना खूबसूरत है, अंदर से अपने पेंट में है। इंटीरियर देख लें साफ सुथरा है, सील देख लें बिल्कुल अपडेट है, कोई रेस्ट वगैरह नहीं है। इस डोर को भी देख लें, अंदर से देख लें, स्पेस वगैरह बड़ी अच्छी है, खुली स्पेस है, अच्छी गाड़ी है। और ये देख लें अंदर से अपने पेंट में, इंटीरियर देख लें साफ सुथरा है, ये भी देख लें, सीलें बिल्कुल अपडेट है, सीलो स्पॉटों की गाड़ी पूरी है। बैक से देख लें, लाइटें वगैरह देख लें, कोई डैमेज नहीं है। बैक ट्रंक देख लें, कोई डेंट स्क्रैचेस नहीं है। बैक बम्पर नीट एंड क्लीन है और ये टॉप के ऊपर भी देख लें, स्क्रैचेस नहीं है। अंदर से आपको दिखा देते हैं, अंदर से भी देखें, बूट स्पेसेस की काफी, ये कॉर्नर्स देख लें, नॉन एक्सीडेंटल गाड़ी है। और ये देख लें, ये नीचे सामान वगैरह होता बहुत खूबसूरत है, यहाँ से साइड से नजर आ रहा है, ये देखें बहुत खूबसूरत सामान पड़ा हुआ है और गाड़ी खूबसूरत है। ये सीलें आपको दिखा देते हैं, यहाँ से थोड़ी सी सील जरा क्रैक है, डिस्टर्ब नहीं है, तो बाकी देख लें ये सील बिल्कुल, यहाँ से ये पूरी सील है और इस साइड से भी देख लें पूरी एग्जैक्ट है। इस फाइंडर के ऊपर आ जाए, नीट एंड क्लीन है, यहाँ पे भी कोई स्क्रैचेस वगैरह नहीं है। अंदर से देख लें, सीटें वगैरह पोशिश वगैरह अंदर से अपने पेंट में है और ये देख लें सीलें अपडेट है। खूबसूरत गाड़ी आप कैलिबर का कह सकते हैं। 23,95,000 रुपया, कोई डिमांड नहीं है। इस फाइंडर को देख लें तो ये भी नीट एंड क्लीन है, साफ सुथरा है, अंदर से अपने पेंट में है। इंटीरियर देख लें साफ सुथरा है, सील देख लें बिल्कुल अपडेट है। इस फाइंडर को देख लें तो ये भी नीट एंड क्लीन है। नहीं व्यूअर्स, जनरली मैंने आपको रिव्यू दे दिया, इंशाल्लाह ताला अब आपकी इसको छोटी सी एक टेस्ट ड्राइव देते हैं और बाकी मजीद बताते हैं। नहीं व्यूअर्स, अंदर से देख लें, अंदर से नीट एंड क्लीन है जी, गाड़ी साफ सुथरी है और गाड़ी इंशाल्लाह ताला पसंद आएगी। 87,466 ये जेन्युइन इसकी माइलेज है, क्योंकि 16 की आई हुई है तो इतनी सी नहीं, रफ यूज नहीं हुई, चली नहीं हुई इतनी। और गाड़ी की मैकेनिकल बहुत अच्छी है, ड्राइव श्राइव 0 मीटर है। गाड़ी इस प्राइस के ऊपर मेरे हिसाब से पूरे पाकिस्तान में नहीं मिलेगी, जो कि निगोशिएबल होगा, ऑन दी स्पॉट देख लेंगे जो भी होगा। तो बाकी गाड़ी अंदर से इंटीरियर वाइज खूबसूरत गाड़ी है। अब आए आपको एक छोटी सी टेस्ट ड्राइव दे देते हैं। कोई गोडों शोडों की आवाज वूज कोई नहीं है, काम शाम मेरा ख्याल उन्होंने सारे कोई कराए हुए हैं। गाड़ी खूबसूरत भी है और पैसे भी मुनासिब है।
बाकी भी आ रही हैं इंशाल्लाह ताला, 2-3 गाड़ियां आ रही हैं। 2010 मॉडल एक कल्टस आ रही है, एक डाई हार्सो इजी आ रही है 6 मॉडल, वो भी 660 सीसी इंजन कैपेसिटी की आ रही है। और इसके अलावा और भी देखें इंशाल्लाह ताला, कस्टमर्स के कॉल्स आती हैं, वो आ जाते हैं। आप भी लाएं, अच्छी गाड़ियां लाएं इंशाल्लाह ताला, और मुनासिब प्राइस में बेचें। अगर आपको मार्केट में 1 रुपया लग रहा है तो वो 1 रुपया 5 या 10 पैसे की इंशाल्लाह ताला मिलेगी आपको, क्योंकि आप जिस तरह डिटेल से रिव्यू बना के बता देते हैं उसमें कस्टमर मुतमीन हो जाता है। तो आप कोशिश किया करें कि अच्छी गाड़ियां लेकर आएं जो नॉन एक्सीडेंटल हो और डॉक्यूमेंट्स उनके ओके हो। डॉक्यूमेंट्स में किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं। एक्सीडेंटल गाड़ी बिक जाती है, डॉक्यूमेंट्स जिसके पूरे ना हो सवाल ही नहीं पैदा होता। मेरे डॉक्यूमेंट्स की अल्हम्दुलिल्लाह ता क़यामत तक गारंटी होती है, और गाड़ी अगलों के सामने होती, बता देता हूँ जो मेरे एंड से चीज होती है मैं उनको बता देता हूँ। गाड़ी जी चलने चलाने में ड्राइव श्राइव 0 मीटर है इसकी, ये आपको आवाज है, और इंजन मैकेनिकल अच्छी गाड़ी है। कोई बड़ी मुनासिब सी डिमांड है, जिसकी समझ में आए राब्ता कर लें, और इसी तरह ये आपके तवस्सुत से कारवां चलता रहेगा। आए अब आपको फाइनली बताते हैं। व्यूअर्स, आपको गाड़ी की टेस्ट ड्राइव दे दी इंशाल्लाह ताला, गाड़ी आपको पसंद आएगी। 23,95,000 कोई डिमांड नहीं है, माइनर से निगोशिएबल है। किसी भी गाड़ी की मैं कमीशन बीच में ऐड नहीं होती, अगर कमीशन ऐड करके बनाऊं तो वो फिर आपको फिर उसमें भी नहीं समझ आती, इसलिए मैं आपको लहदा ही बता देता हूँ कि कमीशन इसकी लहदा होगी। और इंशाल्लाह ताला इसी तरह गाड़ियों के रिव्यूज आते रहेंगे। आपकी मोहब्बतों का, चाहतों का शुक्रिया। लाहौर वापडा टाउन मेरी रेजिडेंस के ऊपर आप ये गाड़ियां देख सकते हैं, और फ्री ऑफ कॉस्ट रिव्यू बनाने के लिए आप मेरे पास आ सकते हैं। गाड़ियों के सेल्स परचेज के वाले से आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। गाड़ियों के रिव्यू बनाएं, अच्छी गाड़ियां लेकर आए इंशाल्लाह ताला। अच्छी गाड़ियों के बड़े कदरदान होते हैं, और ये वर्कशॉपों वाली दुखों वाली गाड़ियां, हाँ कोई जब आप गाड़ी लेके जाते हैं तो 5-10 हज़ार रुपये अगर कोई लगाना पड़ जाए तो उसमें कोई नहीं होता। लोग फिर ये 10-10 लाख वाली गाड़ियों में ये देख रहे होते हैं, नहीं इसका ये नहीं चल रहा, इसका ये नहीं चल रहा। तो उसके लिए काइंडली आप अगर 5-10 हज़ार रुपये लगा लेंगे, हमारी पूरी कोशिश होती है कि अगर आपको 10 लाख रुपए की चीज लें तो वो वर्थ 12 लाख कर रही हो, तो ये पूरी कोशिश होती है। बाकी आप अपने ज़हन की बात है, को 5-10 हज़ार रुपये लगा लेंगे तो कोई मजाका नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में आपने याद रखना है। नेक्स्ट पे आ रही है 2006 मॉडल डा हार्सो इजी आ रही है, 660 सीसी इसकी भी इंजन कैपेसिटी है। होंडा N1 23,95,000 डिमांड, 2016 मॉडल है, और 17 की इंपोर्ट है, 17 की रजिस्टर्ड है। छत जेन्युइन है, राउंड शाइवर है, 660 सीसी इंजन कैपेसिटी, लाहौर की रजिस्टर्ड है, 23,95,000 माइनर से निगोशिएबल। पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह ताला इस रेट पे आपको ये गाड़ी नहीं मिलेगी। 16 मॉडल का ऑल एक्स पार्क व्हील पे चेक कर लें, और गाड़ी का कैलिबर भी बड़ा अच्छा है, ड्राइव श्राइव 0 मीटर है, हर लिहाज से गाड़ी बेहतरीन। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जज़ाकल्लाह खैर।